हेलो गाइस, आप देख रहे हैं आपके सामने CA20 एम्पलीफायर का राइट साइड चैनल रखा हुआ है, जो कि बहुत बुरी तरीके से ख़राब हो चुका है। आप देख सकते हैं इसका रिले किस तरह से ब्लास्ट हुआ है। ये इसका लिमिटर कार्ड भी पूरी तरह से ब्लास्ट हो गया, जैसा कि आप देख सकते हैं। IC रेजिस्टेंस PF सारे के सारे ब्लास्ट हो चुके हैं। इसके इसके दोनों साइड के मॉसफेट्स भी ख़राब हो चुके हैं। देख पा रहे हैं पूरा मॉसफेट उड़ गया सब एकदम। इसका लिमिटर कार्ड पूरी तरह से बर्बाद है और रिले का तो स्थिति बहुत ख़राब है। अब इसको हमें रिपेयर करना है, जो बहुत ही मेहनत का काम है, और इसको रिपेयर करते हैं। धन्यवाद।